ये ब्लूटूथ वाला आया है। और ये देखिए एसएस ब्राइट कंपनी का है। और इसका जो देखिए ये पिन जो है ये ख़राब हो गया है। और इसमें हम ये वाला केबल लगा देंगे, यहाँ से कट कर देंगे और कट करके इस यहाँ से जोड़ देंगे इसमें अंदर में, और इसको चार्जर में लगा देगा ग्राहक और ये परमानेंट हो जाएगा दोस्तों। तो इसको पहले खोलना पड़ेगा दोस्तों। चाचा लोग मांगो एगो हमने पी गए खोलते हैं दोस्तों। नहीं 5 स्टार शाम में आएगा। देखिए दोस्तों ये स्क्रू पीस में इसका स्क्रू खोलना पड़ेगा। देखिए दोस्तों यहीं से टूटा हुआ है, पूरा डैमेज हो गया है दोस्तों। ये पूरा कहानी ख़त्म कर दिया है इसको। तो चेक करते हैं कैसे। चेक करने के लिए ये सही है कि नहीं, मैंने एक चार्जर लिया
ये चार्जर 5 वोल्ट का है और इसको लगा दिए और ये तार अर्थ पे लगा दिए और इसको पॉजिटिव में देते हैं। देखिए दोस्तों, लाल बल्ब जला। फिर से दिखाता हूँ मैं लाइट ऑफ करके। देखिए दोस्तों, लाल बल्ब जल गया। अब यहीं हम सोल्डिंग कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब मैं उसको आगे का कार्रवाई करता हूँ। आप लोग मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब सब कुछ कीजिए और मेरा वीडियो देखिए और मुझे आगे बढ़ाइए। यही आप लोगों से विनती है, प्रार्थना है करबत। ठीक है दोस्तों, तो मैं अब इस तार को कट कर देता हूँ यहाँ से। कट कर दिया दोस्तों और इसको छील लेंगे। देखिए दोस्तों, चेक करना पड़ेगा। मैंने चार्जर में लगा दिया और देखिए इसमें नहीं बता रहा है वोल्टेज, इसमें भी नहीं बता रहा है वोल्टेज और इसमें बता रहा है। ये गर्म हो गया है और ये हो गया पॉजिटिव हो गया, ये निगेटिव हो गया। तो हम क्या करेंगे, इस दोनों तार को कट कर देंगे। ना रहेगा बांस ना बजेगा बांस। अब सिर्फ ये 2 तार बचा जिसमें देखिए मीटर में बताएगा। ये प्लस हो गया और ये माइनस हो गया। देखिए ठीक। अब इसी दोनों तार को जोड़ देंगे। मेरा केबल भी चेक हो गया और इसको बना देंगे। बहुत ही क्रिटिकल काम है दोस्तों। देखिए मैंने एक तार यहाँ पॉजिटिव पे जोड़ दिया हूँ और दूसरा यहाँ नेगेटिव पे जोड़ दिया हूँ। देखिए मैं लाइन देता हूँ। देखिए दोस्तों, चार्ज दे रहा है दोस्तों। और अब इसको क्या करें, हाँ अब इसको मैं देखिए दोस्तों क्या कर रहा हूँ। हाँ देखिए दोस्तों, ये जाम हो जाएगा। इसको जब देंगे ना पूरा जाम हो जाएगा। देखिए खूब अच्छी तरीके से इसको बैठा दें। क्या दोस्तों, अब तो ये नहीं टूटने वाला है। और देखिए अब चार्ज भी लेगा। लगाता हूँ चार्ज में। देखिए चार्जिंग भी ले रहा है। और यहाँ से थोड़ा सा हटा देंगे क्योंकि बल्ब का भी तो लाइट जाना चाहिए दोस्तों। हटा दिए मैंने। अब इसको 5 मिनट सूखने देते हैं और उसके बाद हम इसको कसेंगे दोस्तों और कस के रेडी कर देंगे और कस्टमर को दे देंगे।
और अब इस केबल से इतना जल्दी ख़राब नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा इसको सूखने देते हैं, उसके बाद फिर आते हैं। तो ये इसको बैठा देते हैं और इसको यहाँ बैठा देते हैं दोस्तों। देखिए, ओहो, ठंडा बहुत ज़्यादा है। कॉपीराइट आ जाने के कारण मैं अपना आवाज़ दे दिया इसमें। ठीक है दोस्तों, और अब ये बन गया है। इसी तरीक़ा से आप लोग बनाइए और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब सब कुछ कीजिए, तो आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगा। मैं ऐसा नया नया वीडियो बना के डालता रहूँगा और आप लोग देखिए मेरे वीडियो को। ठीक है दोस्तों। देख रहे थे। हाय दोस्तों, आज हम दिखा रहे हैं जो ये ब्लूटूथ में सारे आवाज़ वगैरह आ गए हैं, ये पूर्णतः रूप से ठीक हो गए हैं। अब देखते हैं इसको सारा चला उला के, उसके बाद हम फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। लाइटो जला है।